अगर आपको ना बहुत जल्दी जल्दी बलगम बनता है, फ्रीक्वेंटली बलगम बनने लग जाता है, या आप बार बार ना स्पिट करते हो, एक्सेस म्यूकस आता रहता है आपको, तो जो मैं नेक्स्ट चीज़ बता रही हूँ ये आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। आपने क्या करना है, आधा नींबू लेना है और थोड़े से स्लाइसेस लेने हैं जिंजर के। इसको क्या करना है, बॉईल करके रख लेना है। इसको स्टोर कर सकते हो आप, और इसको दिन में 3 से 4 बार लेना है आपने, हल्का गर्म करके। आप ये चीज़ 3 से 4 दिन ट्राई करोगे तो आप देखोगे जो एक्सेस म्यूकस बन रहा था आपको, या बार बार जो स्पिट करना पड़ रहा था, उसमें काफ़ी फ़र्क पड़ा है आपको। तो आप ये चीज़ ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको इससे कितना फ़ायदा हुआ है।